See, my name is Natalia Ilina. Basically, I'm from Kazakhstan. I'm living in India as for now about 4 years. I have my own child who was born in India. See, coming to the slums and helping to these beautiful children was one of my initiative, which was always coming from my heart. You know, even before I came to India, I always felt for these children, I always felt for these people, and I always thought, if I can do something, at least little, for these people, I will be happy. If I see their happy faces, if I see them smiling, I feel happy. If I feel that tomorrow I can help them to get their health, to get their education, at least something for their better life, for their improvement, I will feel happy. And if tomorrow people will follow for the same, if tomorrow people will see me and say, Natasha, I want to support you, I will feel happy. Mahatma Gandhi said, be the change you want to see in the world. So I believe you cannot change people's life. In a way, you cannot make them be more comfortable. You cannot make them success unless you inspire them to reach there. Unless you inspire these children to become something, they will not. You cannot make them successful unless they want it, unless it is in their heart. So if today I can say to this child, you're beautiful and you will be successful, I believe this child will become. And that's my idea. That's coming from my heart. I have a child myself. And I see the eyes of my child in every one of these children. And I think that is what humanity is, and that is from where social work should come from. Thank you so much. Thank you. We organized, Faraj Kapoorji organized a camp. How you connect with? I am his wife. So I am connected straight, completely. And we organized everything together. Of course, I am just a supportive part. I am just the heart of it. I mean, I am, as a woman, I'm not organizing everything. That's his work. This is all the credits goes to him. I'm just there to support this movement. I'm just there to give my soul, give my spirit, and give my energy. And I'm there to be happy for this movement, and I'm there to help these children as I can for myself. Thank you. Thank you. Thank you.
बेटा बैठ जाओ इधर, बैठ जाओ आप लोग, बैठ जाओ बच्चा लोग, सारे बैठ जाओ, सारे बैठ जाओ। पापा आकर बेटा, आकर बेटा, आ कर लो, आ भाई कॉलर्स, आकर बैंक पे नहीं तो आ, सारे बैठो आप लोग, सारे हट जाओ ना, वो अरे वो नर्वस हो रहा है, अरे वो हम सारे हट जाओ। ज़्यादा बढ़ेगा तो डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा, ठीक है क्या? ऐसा बाइट किया क्या? स्कूल जाते हो ना बच्चे? क्या नाम है आपका? जोर से बोल, सुनाई नहीं दे रहा। पप्पू, पप्पू उधर लिखिए। अरे वाह, पीछे जाना पड़ेगा।
एक मिनट ओके पूरा नाम क्या बेटा मानिक मानिक अभी राठौर निकल गया।
कॉटन है क्या? कॉटन ये एकदम रोया भी नहीं जा रहा है, बोलो इतना तुम्हारे छोटा है। अच्छा होगा।
अब आप ही माँ समझाओ ना, आप अपने साथ लेके जाओ बेटा, कुछ खिला दो पहले। आपने पुतला दिखाया, आपने पुतला, आपने पुतला किया नहीं निकाला है। आप अपने डॉक्टर को भी दिखाओ और इधर भी दोनों को दिखाओ। इसको कहो उधर उधर डॉक्टर को दिखाओ, इनको बोलो डर रही है। बेटा कुछ नहीं सुनो, निकालना बेटा। अच्छा कोई बात नहीं, उसको आराम से उसके तो डर नहीं है। कुछ मत करो, ऐसे मत बोल, निकाल निकाल थोड़ा आराम से, उसको तकलीफ होगी समझा कर, उसका बाहर है होगा। और उसको कहा था बेटा क्या होता है, चेहरा खराब होएगा, इतना खूबसूरत बच्चा है, थोड़ा रुचि होकर थोड़े रुचि करके ना। वेट हाँ हो गया। ये जो जीवन जोगी स्लम डेवलपमेंट का जो हमारा प्रोग्राम है, ये इसी जगह के लिए नहीं है। ये एक मेरी सोच है कि हम लोगों को एज ए सोसाइटी सक्रिय होकर काम करना चाहिए इन एरियाज़ में, जहाँ ये जो बच्चे हैं ये हमारे बच्चों से भी ज़्यादा होनहार है, टॉर्च बियरर्स हैं। इनकी बहुत सारी समस्याएं हैं, जैसे कि हेल्थ रिलेटेड। मुझे लगा कि स्वास्थ्य सबसे इम्पॉर्टेंट है, अगर आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तो आपकी सोच बेहतर रहेगी, आपकी पढ़ाई लिखाई एजुकेशन। हमारे प्रधानमंत्री जी स्वच्छ भारत के लिए बात करते हैं, तो बाथरूम टॉयलेट्स जो मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम्स दिखाई दी हैं, हर एरिया में एक अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम है। जैसे गणपत पाटिल नगर में इलीगल घर है, रिहैबिलिटेशन की प्रॉब्लम है, बिजली की समस्या है। जो हम लोग गोरेगांव ईस्ट में गए थे वहाँ पे भी मेडिकल और सफाई की प्रॉब्लम है। तो हम और मैं चाहता हूँ ये जो पूरा मूवमेंट है ये एक तरीके से लोगों तक पहुँचे, और इसमें जो रियल लाइफ हीरोज़ हैं जैसे हमारे यहाँ नीलेश यादव जी हैं, वंदना है, जो कि सक्रिय रूप से लोगों के बीच में काम करते हैं, लेकिन जो जिनका काम लोगों तक नहीं पहुंचता, ऐसे बहुत से लाखों करोड़ों लोगों को हमारे साथ ज्वाइन करना चाहिए। हमारे से मतलब मेरे साथ नहीं, अपने अपने तरीके से, और इनके साथ में काम करें तो हमारा एक जो समाज है वो बराबरी का रहेगा। अपने घरों में ड्राइंग रूम में बैठ के बोलना कि गवर्नमेंट काम नहीं करती, मोदी जी काम नहीं करते, इससे काम नहीं चलेगा। हम सबको अपने गिरेबान में झाँक के देखना पड़ेगा और हर किसी को काम करने पड़ेगा सक्रिय होके इनके साथ में, ये मेरा मानना है। सर जैसे कि हम बात कर रहे हैं, आपने यहाँ पे एकदम एक ऐसे जगह को चुना है जहाँ पे काफ़ी सारी पानी की फैसिलिटी नहीं मिल पाती, बहुत सारी चीज़ों की कमी होती है। आप बीइंग अ
तरह के लोगों के साथ जुड़ना, उनके लोगों के बीच में आना, ये कितना आपको क्या फीलिंग देता है यहाँ पे जुड़ के? बहुत अच्छा लगता है। मतलब मैं एक सिर्फ एंटरप्रेन्योर नहीं हूँ, एक मैं सोशल एक्टिविस्ट हूँ, मैं एक थिंकर हूँ, मैं रुझान रखता हूँ विभिन्न तरीके की चीज़ों से। तो जब मैं देखता हूँ कि हमारे समाज में इतनी कुरीतियाँ हैं और इतनी सामाजिकता है जिसमें बराबरी नहीं है, तो ऑफकोर्स हम लोगों को आगे बढ़ के और उसके लिए खुद कुछ काम करना चाहिए और उसमें अपने साथ में और लोगों को सक्रिय करके काम कराना चाहिए। तो ये तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इन बच्चों के साथ रह के अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो कुछ आपके अंदर प्रॉब्लम है। मतलब यू नो, इन लोगों से अच्छा और क्या हो सकता है बच्चों के साथ रहने से। आई एम रियली इन्जॉइंग माई सेल्फ विद देम। मुझे, मेरी एक बेटी है 2 साल की, और मैं कहना चाहता हूँ, मैं जब इन लोगों की आंखों को देखता हूँ, मुझे हर किसी के अंदर मेरे को अपनी बेटी दिखाई देती है या अपना बच्चा दिखाई देता है। और मुझे लगता है जैसे मेरे बच्चे का भविष्य बहुत अच्छा है, ऐसे ही इन सब का भी भविष्य अच्छा होना चाहिए। अगर आप इन लोगों से बात करेंगे, सॉरी मैं थोड़ा इसको आगे बढ़ा रहा हूँ क्योंकि ये सबसे ज़रूरी है, अगर आप इनसे बात करेंगे तो इन सब के अंदर एक उन्माद है, विचारधारा है कुछ बनने की। कोई मैंने रजिस्टर में सबके नाम लिखे हैं बच्चों के, और सब पढ़ाई करते हैं, कुछ नहीं भी करते। उनसे पूछो आप क्या बनोगे, कोई कहता है मैं टीचर बनूंगा, मैं डॉक्टर बनूंगा, मैं इंजीनियर बनूंगा। इनके माँ बाप जो हैं, अगर ये लोग, ये अगर जो है जनरेशन अगर अपने पे कुछ बन सके तो अपने इलाके को भी अच्छा करेगी, अपने आसपास के एरिया को भी अच्छा करेगी, और अपने शायद माँ बाप और ख़ुद की ज़िंदगी को भी बेहतर कर सके। तो मुझे लगता है हमारी तवज्जो बच्चों की तरफ ज़्यादा होनी चाहिए। देखिए, अगर आप सब्जेक्ट्स लें तो पॉलिसीज़ ऑफ द गवर्नमेंट बहुत सारी हैं। आप बहुत सारी पॉलिसीज़ को अगर इम्प्लीमेंट कराएं, इनको सेल्फ एजुकेट कराएं, तो इनको अपने बारे में राइट्स पता चलेंगे और इनको अपने बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है, जो कि शायद हमारे राजनीतिक और समाज सेवा वाले नहीं करते हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पहला जो दौर है वो कॉन्ट्रोवर्सी से हट के और बेसिक मुद्दों पर बात करनी चाहिए, जो कि स्वास्थ्य, पढ़ाई लिखाई, हाइजीन, बाथरूम, स्वच्छता। तो मेडिकल सबसे इम्पॉर्टेंट है। अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं होगी तो आपका दिमाग कैसे ठीक चलेगा, और अगर आपका दिमाग ठीक चलेगा फिर आप पढ़ाई लिखाई करेंगे तो दिमाग और विकसित होगा, तो फिर आप अपने अगले दौर तक अपने बारे में बता सकते हैं कि मैं ये बन सकता हूँ। तो मेडिकल डॉक्टर्स, और मैं बहुत लकी हूँ कि हमारे पास डॉक्टर मेहुल और उनकी एक टीम है, जिनको हम एक फ़ोन करते हैं वो लोग आ जाते हैं। डॉक्टर ज़ाहरा ने, जब मैंने अपने फेसबुक पर डाला हम लोग ये कुछ कर रहे हैं, तो वो खुद सामने से आई और उन्होंने बोला ओरल डिटेक्शन कैंसर जो हम लोग कर रहे हैं वो हम लोग आके खुद करेंगे, तो अपने डॉक्टर्स को लेकर वो आए। इसी तरीके से अगर हमारा एक डिजिटल पेज बनता है जिसमें मेरे बारे में नहीं, अनसंग हीरोज़ और ये बच्चों के बारे में, और लोगों को मन करता है कि वो बाहर आए, निकले और अपने अपनी तरीके से जो उनके लिए कर सकते हैं वो करें, तो बेहतर समाज बनेगा। क्योंकि मैं एक या 2 स्लम में नहीं, मैं पूरे महाराष्ट्र के सारे स्लम्स में एक एक करके जाना चाहता हूँ। अगली ज़िंदगी के जितने भी 2 साल मेरे हैं उसमें मैं चाहता हूँ धीरे धीरे सब जगह जाऊँ, सब जगह एक एक होनहार आदमी नियुक्त हो। फिर हमारे साथ में आज डॉली जी आई हैं, डॉली जी ने आके लोगों को यू नो पॉजिटिव करेंगी, बहुत सारे एक्टर्स आएंगे, बहुत सारे सोशलिस्ट आएंगे जो मेरे दोस्त हैं, तो वो सब आएँ यहाँ पर काम करें यार। अपने कमरों में बैठ के, एसी में बैठ के डायलॉग बोलने से कुछ नहीं होता, बाहर निकल के काम करो ना। थैंक यू वेरी मच। नहीं, फिलहाल जितने भी डॉक्टर्स हैं, क्योंकि हमारा एरिया बॉम्बे का है तो बाहर से डॉक्टर बुलाने का कोई मतलब नहीं था, तो सारे डॉक्टर, और हमारे बॉम्बे में सब कुछ है तो बॉम्बे से ही डॉक्टर्स आए हैं, और बॉम्बे से ही ज़ाहरा डॉक्टर लेकिन बैंगलोर से फ्लाई करके आई हैं सुबह 6:30 बजे सिर्फ इसी की वजह से। तो मैं उनसे बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि अपना बहुमूल्य समय निकाल के वो आई और इन बच्चों के साथ में उन्होंने टाइम दिया। लेकिन मुझे ये पक्का यकीन है जो इंसान यहाँ आएगा उसके अंदर ऊर्जा ज़्यादा जागृत होगी और वो खुद खुश होकर ज़्यादा जाएगा। तो ऐसे सारे लोगों को आना चाहिए यहाँ पे और अपनी ऊर्जा बढ़ा के उन लोगों के बीच में अपनी एनर्जी को देंगे और मैनिफोल्ड्स खुदा से और खुद से मिलेगी। तो आई होप द मैसेज रीच इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग एंड क्लियर दैट वी वॉन्ट मोर वॉलंटियर्स एंड मैनी मोर पीपल टू कम फॉरवर्ड एंड डू सम अमेजिंग वर्क टू मेक अ इक्वल सोसाइटी। दैट्स व्हाट आई फील एंड दिस इज़ व्हाट आई प्रे फॉर। थैंक यू वेरी मच। दोनों का नमस्कार। मैं डॉली बिंद्रा बोल रही हूँ। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि डॉक्टर ज़ारा बैंगलोर से आई हैं,
स्पेशली ये जो हम बेसिकली देख रहे हैं कि स्लम्स में देखिए गरीब और अमीर तो कोई होता नहीं है, इंसान होता है, इंसानियत होती है, मेरा मानना ये है। मैं ये नहीं बोलना चाहूँगी गरीब हैं इसीलिए पैसा नहीं है, ये है वो है, ये ब्लेम गेम नहीं करनी है। पर हाँ, हमारे हिंदुस्तान के बच्चे हैं तो डॉक्टर ने काफ़ी सारे चेकअप किए हैं, तो मैं चाहूँगी डॉक्टर इसमें अपने चेकअप के बारे में आप लोग को आपके माध्यम से देश की जनता को बताए। यहाँ पर स्लम्स में बांद्रा ईस्ट में इन्होंने क्या एक्सपीरियंस किया बच्चों को चेकअप करने के, और ये कौन से डॉक्टर हैं, इनके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी। पर वो विस्तार से पहले वो सुनते हैं जो बहुत ज़रूरी है अभी फ़िलहाल। जो मैंने अभी ऑब्ज़र्व किया यहाँ, काफ़ी बच्चों को देखा, मतलब 4 साल की उम्र से लेके 12 साल की उम्र तक बच्चों को हमने देखा। इनमें मैंने एक ऑब्ज़र्वेशन देखा है कि सब बच्चों को कुछ ना कुछ स्किन इन्फेक्शन है, जिससे पता चलता है कि यहाँ कोई इन्फेक्शन चल रहा है। इट कुड बी बिकॉज ऑफ द वाटर और द हाइजीन, मच्छर, कोई एलर्जी हो सकता है, या मेनली हाइजीन की वजह से, और शायद यहाँ गर्मी भी काफ़ी है तो उसकी वजह से। बट एडेड विद द हाइजीन, तो सम काइंड ऑफ रिएक्शन जी, और एक दो बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पूरे चेहरे में एक इन्फेक्शन जैसा था। तो माई ऑब्जर्वेशन इज़ दैट बच्चों को मेनली स्किन इन्फेक्शन है यहाँ पे, और दूसरा दांत के कैविटीज़, डेंटल कैविटीज़ बहुत हैं, विच मीन्स अवेयरनेस नहीं है यहाँ। सो व्हाट वी नीड टू डू इज़ कि हम अवेयरनेस क्रिएट करें। जैसे अभी मैं उनके साथ खेल के हंस के मैं उनको पूछ रही थी कि कौन ब्रश करता है, कौन सा बच्चा ब्रश करता है, आपके ब्रश का कलर क्या है। बोलते तो हैं, करते हैं आप लोग, सब लोग ब्रश करते हो, करते हैं बोल रहे सब, हाँ बोलते हैं जी, और ब्रश का कलर भी अपना काला बोलते हैं वो। अच्छा। तो इससे पता चलता है कि वो ब्रश नहीं कर रहे। लेकिन हमने उनको मतलब एक गेम खिलाया जिससे हमने ब्रशिंग का टेक्निक उनको समझाया। तो ऐसे करके धीरे धीरे मैं समझती हूँ कि हम अगर धीरे धीरे ऐसे हम अवेयरनेस फैलाए बच्चों, इफ़ वी स्टार्ट एट द ग्रास रूट लेवल, बच्चों से अगर हम शुरू करें और इनकी कैविटीज़ को हम प्रिवेंट करें, इनको ट्रीट करें, इन बच्चों को हमें फॉलोअप भी करना चाहिए। ऐसी नहीं कि हम आई एम श्योर आपकी टीम इतनी फैंटास्टिक है, आप लोगों ने हॉस्पिटल्स की भी जानकारी ली और आपने फाइंड आउट किया नहीं, कि आप भी तो टीम में ही हैं शामिल। जरूर मैं आप तो ये मुझे बताएंगे कि इसका मतलब ये जो तकलीफ़ें हो रही हैं, ये जागरूकता अवेयरनेस करने की ज़रूरत क्यों हो रही है? बॉम्बे वाले हैं, बॉम्बे का समाज के हमारे बॉम्बे वाले हैं, माँ बाप हैं, माँ बाप को नॉलेज नहीं है इन चीज़ों के बारे में, आपको क्या लगता है? बॉम्बे वाले इन द सेंस बांद्रा में हैं, और बांद्रा इज़ अ वेरी हैपनिंग प्लेस बोला जाता है जिसको, ठीक है कि ये स्लम्स साइड में रह रहे हैं, पर नॉलेज तो आज की तारीख में सबको सबकी रहती है ज़्यादा करके। क्योंकि मेरे हिसाब से बच्चों से मेरी जो बातचीत हुई है थोड़ी बहुत, बच्चों से, लड़कियों से, बिटिया से, बच्चों से, तो काफ़ी कुछ ये बात कर रहे हैं। टीवी देखते हैं बहुत ये लोग, टीवी के बारे में पता है, तो टीवी से नॉलेज नहीं आ रही है इनको, या माँ बाप की तरफ से नहीं आ रही है, या शिक्षा कम है, एजुकेशन कम है, आपको क्या, आपकी क्या राय है इसमें? मैं समझती हूँ कि बांद्रा और बॉम्बे ही नहीं बल्कि पूरे इंडिया में हमारा अवेयरनेस नहीं है। अच्छा, पूरे हिंदुस्तान में अवेयरनेस नहीं है। और मैं चाहती हूँ कि पर्सनल हाइजीन, डेंटल हाइजीन ही नहीं, पर्सनल हाइजीन और हैबिट्स की का अगर हम अवेयरनेस करें उनकी, जैसे तंबाकू है, स्मोकिंग है, इसका अगर हम अवेयरनेस करें। छोटा बच्चा ने खाया था जी, अभी बता रहे थे, हमने देखा दो बच्चे, छोटे बच्चे ने बिल्कुल तंबाकू उसके दांतों में लगा था। तो और एक हमने, आपको मालूम है ना टंबाकू बैंड है हमारे हिंदुस्तान में, वो क्या बोलते हैं ये सब मसाले वगैरह, हाँ गुटखा वगैरह, हाँ मेरा मतलब वो है, हाँ
वो सब खाया हुआ था बच्चों लेकिन ने। अभी दो आए थे हमारे टेबल में, अभी भी पड़ा है, दो पैकेट वहाँ है और वो बता रहे थे कि हम ये खाते हैं, दिन में 15 पैकेट खाते हैं 4 साल से। सो ये तंबाकू खाने से इट्स 100% कॉज ऑफ कैंसर, 100% कॉज ऑफ ओरल कैंसर। तो ये अवेयरनेस जब जब ये लोगों में ये एक ये जो जागृति आएगी, ये अवेयरनेस हम पैदा करेंगे, इससे कैंसर जैसी बीमारी को हम बचा सकते हैं। सो हमने तो मतलब बेसिकली बीमारी फैली इसलिए गंदगी की वजह से, आपका कहने का मतलब ये है? जी जी जी, सिर्फ अवेयरनेस से हम काफ़ी बीमारी को रोक सकते हैं। प्रिवेंशन इज़ बेटर देन। ज़ारा जी का पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ एंड आई एम वेरी ओवरवेल्म्ड विथ हर, उनके जिस तरीके से जो स्वभाव उनका जो है, जो बेंगलोर से आए, बहुत खूबसूरत चीज़ है ये, बेंगलोर से सीधा फ्लाइट से एयरपोर्ट से यहीं आ रहे हैं। देखिए क्या है हिंदुस्तान में, हमारे हिंदुस्तान, हमारा हिंदुस्तान, गर्व से कहो हम हिंदुस्तानी हिंदुस्तान। आज मुझे भी थोड़ा सा बहुत तकलीफ़ हुई है यहाँ पे जिस तरीके से हाइजीन को लेकर के सवाल उठ रहे हैं। हाइजीन के लिए बोलना क्यों पड़ता है, स्वच्छ भारत अभियान प्राइम मिनिस्टर बोल रहे हैं, मोदी जी बोल रहे हैं, सबको अवेयरनेस भारत भी होना चाहिए, स्वस्थ भारत, स्वच्छ के साथ साथ ज़ारा जी का मानना यह है स्वस्थ भी होना चाहिए, स्वस्थ भारत, स्वच्छ और हेल्दी भारत। तो ये बहुत सारी चीज़ें ज़रूरत की हैं जो इंसानों की ज़िंदगी के लिए अच्छा है। ये कल के हमारे नेता है, डॉक्टर है, आर्मी में जाएंगे, देश के लिए कुछ करेंगे, जागरूक होंगे बच्चे, कल को जाके बहुत कुछ, इन्हीं को भारत देश को आगे बढ़ाना है। तो इनकी इनकी शरीर, इनका शरीर हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है। एक मैं बच्ची को लाऊंगी ज़रा कैमरे के सामने, बिटिया आओ इधर आओ, बेटा इधर आ, बच्चा आओ, मेरा बच्चा इधर, मेरे को दिखाओ ज़रा, इधर देखो सामने, मैं दिखाना ये। तो ये डॉक्टर आपको क्या लगता है इन बच्ची को क्या हुआ है? ये इन्फेक्शन है, ये हाइजीन की वजह से इन्फेक्शन है, ये हाइजीन की वजह से, हमने उनको एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब की है। हाँ, दिस इज़ बैक्टीरियल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। ठीक है बेटा, जाओ बच्चे आप। तो देखिए अभी अभी आपने वो ट्रीटमेंट लिए हैं ओरल कैंसर के, वो टेस्ट किए हैं, तो इसके बाद आप टेस्ट के रिजल्ट हमें देंगे ना, तो इसमें अभी हमें ये करना पड़ेगा, कुछ टाइप करना पड़ेगा। देखिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो पैसों की ज़रूरत पड़ेगी इसमें, इनका ख्याल रखने के लिए, पैसे आसमान से तो आएंगे नहीं, इनको ट्रीटमेंट देने के लिए, इनके लिए दवाइयाँ करने के लिए। तो हम कई तरीके से कोशिश करके इसका ट्रीटमेंट, नेक्स्ट ट्रिप में ट्रीटमेंट की तैयारी करेंगे, दवाइयों की तैयारी करेंगे जो बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है दवाई खाए फिर ठीक होए फिर ख़राब हो जाए, बिकॉज क्या कहते हैं हाइजीन को, वो क्या, जड़ से गंदगी को निकालना है, तो जड़ से निकालने के लिए उसके लिए पूरा यहाँ पर एक ऐसा संघर्ष करना पड़ेगा। और सबसे पहले जो मुझे समझ में आ रहा है, जब हम लोग आ रहे थे तो बाथरूम मुझे सुनकर बहुत वो लगा कि बच्चियाँ छोटी छोटी बाहर के टॉयलेट में जाती हैं, और कुछ घरों में बाथरूम हैं जो कुछ घरों में बाथरूम नहीं है। अब घर भी इतने बड़े नहीं होंगे कि बाथरूम वहाँ पे आ सके, आप मेरी बात समझने की कोशिश करें, क्योंकि घर भी छोटे छोटे घर हैं जो रह रहे हैं सारे परिवार, तो घर भी इतने बड़े नहीं हैं, राइट नीलेश भाव? तो घर में बाथरूम इतने बड़े, मतलब छोटा भी बाथरूम आने के लिए कैसे आएगा? बिलीफ, मान्यता, आस्था सब समझ में आता है, ये भी एक आस्था है, सफाई की आस्था, इसको भी आस्था बनाए रखें, इससे स्वच्छ स्वस्थ हमारा भारत रहेगा। ये भाषण नहीं दे रही हूँ डॉली बिंद्रा, पर मैं ये कहना चाह रही हूँ, क्योंकि इसमें अभी पैसे लगेंगे, अब इसमें स्पॉन्सरशिप लाना पड़ेगा, नीलेश भाव की मदद लेनी पड़ेगी, हम कैसे सरकारी अस्पतालों से क्या मदद ले सकते हैं, हमारे इतने कैमरा उन डॉक्टर्स की तरफ लीजिएगा और उनको देखिए, आज अपना आज संडे है और हमारे पास सर आपका नाम बताते जाइए,
डॉक्टर मेहुल जी हैं हमारे साथ, डॉक्टर हेमंत राव जी हैं हमारे साथ, मिस्टर देसाई हैं हमारे साथ, नीरव है, नाम बहुत फेमस है आपको सुना होगा पर ये डॉक्टर है, डोमिनिक लोबो जी हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे और हमारी डॉक्टर जारा जी हैं, तो बहुत सारे, इट्स सो ब्यूटीफुल यू नो, इट्स समय निकाल करके आना बहुत बड़ी बात है कि अपने एसी कमरों में ना बैठते हुए आराम करते हुए लेट 10 बजे तक उठ के, संडे है, नाश्ता अच्छा अंडा मस्त अंडा बना के पाव बना के खा रहे हैं और यहाँ पर आए हैं एक सेवा भाव से। और ये तो बैंगलोर से आई हैं तो इनके लिए तो, और हमारे नीलेश भाव हैं जाधव जी, जो नीलेश भाव, तो नीलेश भाव ने की वजह से हम यहाँ पर, स्वराज कपूर हैं जो इतना अपना, इनको इनकी आप इनके आप इनके आप स्पीच सुनिए, स्पीच मेरा मतलब है स्वराज की दिली कहानी सुनिए आपको, बहुत अच्छा लगा, बहुत दिल से बोलते हैं वो, इसीलिए मैं जुड़ी हूँ आज यहाँ पर। और कुछ करने की भावना जो है कल के लिए, उसके लिए मैं जुड़ी हूँ, क्योंकि कहते हैं बूंद बूंद से पानी भरता है, तो अभी कोशिश हम ज़रूर करेंगे हर चीज़ को करने के लिए। पहले हिसाब से मुझे लगता है कि हम एक लेटर म्यूनसिपल टी जी को डालेंगे हम कि भैया बाथरूम का कुछ करें, यहाँ बहुत ज़रूरत है बाथरूम की, टॉयलेट की। और ये क्यों नहीं हुआ इसके कारण मैं नहीं जानना चाहती हूँ, मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी बाथरूम यहाँ पर होना बहुत आवश्यक है और होना चाहिए तुरंत। और छोटी छोटी बच्चियाँ, छोटे छोटे बच्चे बाहर बाथरूम में जाएं ये गलत बात है। सबसे पहले ये हाइजीन, मच्छर को लेते हुए म्यूनसिपैलिटी को दूसरी लेटर, तीसरी लेटर ऑलरेडी स्वराज ने टेक ऑफ कर ली है, मेरे हिसाब से ऑलरेडी जा चुकी है एक एडुकेशन के लिए, वो कि यहाँ पे बच्चे नहीं जाना, सारे बच्चे स्कूल नहीं जाते, जब हम पूछ रहे थे हाँ जाना नहीं हमको, स्कूल उम्र क्या है, स्कूल नहीं जाना, बच्चे अपना उम्र नहीं जानते और स्कूल कौन से क्लास में पढ़ती हो तो स्कूल नहीं जाते, ये दो चीज़ें मैंने ऑब्जर्व की हैं। तो मैं सोच रही हूँ टीवी कहाँ देखते होंगे, घर घर में टीवी तो नहीं होगा, यहाँ पर टीवी आए घर सगड़े घर जय हो, टीवी आए बाथरूम ना आए। मैं इतना लंबा ये बातों को खींच रही हूँ क्योंकि क्या एक दो स्टेटमेंट से बातें ख़त्म नहीं होती है आज समाज में हमारे। और हाइजीन तो हमेशा बचपन से ही हमको स्कूल में सिखाया गया है, क्लीनिनेस इज क्लोजली टू गॉडलीनेस, तो गॉडलीनेस तो आप देख सकते हैं, मंदिर खूबसूरत है हमारे यहाँ पर, आप पीछे मुड़ के कैमरा देखिएगा, बहुत प्यारे बहुत खूबसूरत मंदिर हैं। और यहाँ पर सफाई है, यहाँ पे मंदिर के आसपास सफाई देखी जा रही है, वो आप देख रहे हैं। आप ये भी नोटिस करोगे एक बच्चा वहाँ पर, देखिए ज़रा किस तरीके से सफाई कर रहा है, सो स्वीट, अभी आ गया जैसे कैमरा गया उधर, यू नो दैट्स अ पॉइंट टू बी नोटेड। आप मंदिर के आसपास सफाई रख सकते हो, मेरी बात को बुरा मत लीजिएगा, पर आप अपने रहन सहन के आसपास सफाई नहीं रख सकते हो, तो ये बहुत सारी ज़रूरत है, ये भी आस्था ही है, स्वच्छता भी आस्था ही है, होनी चाहिए सभी में, ये बहुत ज़रूरी है। सफाई अपने शरीर की होगी तो आप जाके कल को बीमार ना पड़ोगे, बीमार नहीं पड़ोगे, डॉक्टर को दवाई नहीं लोगे, डॉक्टर से दवाई आज तो हम दे जाएंगे, दूसरी बार भी हम आएंगे, तीसरी बार भी आएंगे, आप हमें बताइए कितनी बारी आप आके दवाइयाँ देते जाते रहोगे, पर कुछ इसमें वो कहावत है ना, साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना, तो बहुत ज़रूरी है सभी को मिलकर हाथ बढ़ाना है। मैं गाना नहीं गा रही थी, ये गाना राइमिंग में इसलिए कहा मैंने क्योंकि सभी साथियों को हाथ बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। जिस तरीके से ये आज कोई पेमेंट नहीं है, कोई पेमेंट नहीं ले रहा है, सारे डॉक्टर्स फ्री ऑफ कॉस्ट हैं यहाँ पर एवरीबडी, और मैंने भी कोई पेमेंट नहीं ली है बीइंग एन आर्टिस्ट एंड सोशल एक्टिव, पर मैं ये कहना चाह रही फोटोग्राफर यहाँ आए हैं, काफ़ी लोग आए, द रीज़न इस चीज़ को अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए, मैं नाम भूल गई आपका, कौशल आए हमारे, तो
मैं चाहती हूँ और हम सभी चाहते हैं, सबकी ये मान्यता है कि इस चीज़ को स्वच्छता की ओर बहुत बड़े पैमाने से लेके जाना ज़रूरी है और म्यूनसिपैलिटी को हमें वो एक लेटर पत्र हमारा टॉयलेट का प्रेम पत्र देना पड़ेगा बहुत जल्दी नीलेश भाऊ, वो करना है। और एडुकेशन के लिए, बच्चों के लिए, इनके लिए अवेयरनेस क्रिएट करनी है। इतने खूबसूरत बच्चे हैं, आप हाल देख रहे हैं, तो ये हमारे कल के नेता हैं, तो आज ये हालत में रहेंगे तो कैसे चलेगा, ठीक है ना। थैंक यू, थैंक यू।